को क्या तुम भी मुझे बस बिरयानी के लिए इस्तेमाल करते हो? इसी वजह से तुम्हारी बरकत रुक जाती है और घर में अशांति बनी रहती है। मैं तेज पत्ता हूँ, मुझे बस अपने नहाने के पानी में डाल दो। इससे शरीर की नेगेटिविटी दूर होती है और पैसा आने के नए रास्ते खुलते हैं। एक तेज पत्ता अपनी अनाज वाली टंकी में डाल दें। इससे नजर दोष खत्म होता है और घर में अन्न धन की कभी कमी नहीं होती। बुधवार को एक तेज पत्ता को गेट पर जलाकर उसकी राख हवा में उड़ा दें। इससे घर की नेगेटिव निप्रणाश चली जाती हैं। अगर आप भी वास्तु को मानते हो तो कमेंट में तेज पत्ता लिखो और साइंस मास्टर क्लास को फॉलो करो।